ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି, ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ କି ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଅଭ୍ୟାସ କ୍ଲାସ୍ ଅଟେ। ଆସ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲେ ସେ ବିଷୟରେ ଆଲୋଚନା କରିବା। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ, ଆମେ ସ୍ପେଲିଂ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ସ୍ପେଲିଂ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟର ସ୍ପେଲିଂକୁ ଚେକ୍ କରିପାରିବ, ଏବଂ ଯଦି ତୁମେ ସ୍ପେଲିଂ ଭୁଲ ଟାଇପ୍ କରିଛ ତେବେ ତୁମେ ସ୍ପେଲିଂ ଅପସନ୍ ସାହାଯ୍ୟରେ ତାହାକୁ ଠିକ୍ କରିପାରିବ। ଆମେ କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ କିମ୍ବା କୌଣସି ଅବଜେକ୍ଟରେ ଇଫେକ୍ଟ ଗୁଡ଼ିକ ଲଗାଇପାରିବ, ଯେମିତିକି ତୁମେ କୌଣସି ଫିଲ୍ମରେ ଦେଖିଥିବ ସେଥିରେ ନାମ ଗୁଡ଼ିକ ବିଭିନ୍ନ ଦିଗରୁ ଆସିଥାଏ। ଏହି ଗୁଡ଼ିକ କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍ର ଭାଗ ଅଟେ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ଅପସନ୍ ଦ୍ୱାରା କ'ଣ ହୋଇଥାଏ? କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ମେନୁବାର୍କୁ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ କରିପାରିବ, ତୁମେ ଏହାର ଅପସନ୍‌କୁ ମଧ୍ୟ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ କରିପାରିବ, ଏବଂ ତୁମେ ଗୋଟିଏ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ମେନୁବାର୍ ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ତୁମର ନାମକୁ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏଠାରେ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ର ମାନେ ହେଲା ତୁମେ ତୁମର ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁସାରେ ଯେକୌଣସି ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଆମେ ରିହର୍ସ ଟାଇମିଂର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରିଥାଉ? ଯେତେବେଳେ ତୁମେ କୌଣସି ସ୍ଲାଇଡ୍ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍‌କୁ ଦେଖାଇବାକୁ ଚାହିଁବ ଏବଂ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଦିଆଯାଇଥିବା ଗୋଟିଏ ଟାଇମ୍ ଅନୁସାରେ ଚେଞ୍ଜ କରିବାକୁ ଚାହିଁବ, ସେତେବେଳେ ତୁମେ ରିହର୍ସ ଟାଇମିଂ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ୍ ଅପସନ୍ କ'ଣ ଅଟେ? ସ୍ଲାଇଡ୍ ଶୋ ସମୟରେ ଯଦି ତୁମେ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟେସନ୍‌କୁ ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ୍ କିମ୍ବା ଶେଷ ସ୍ଲାଇଡ୍ରୁ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ସେତେବେଳେ ତୁମେ ଇଣ୍ଟରାକ୍ସନ୍ ଅପସନ୍‌ର ବ୍ୟବହାର କରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ କଷ୍ଟମାଇଜ୍ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଶୋ କ'ଣ ଅଟେ? କଷ୍ଟମ୍ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଶୋର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଅନେକ ସ୍ଲାଇଡ୍ରୁ ଏଡ୍ କିମ୍ବା ଡିଲିଟ୍ କରି ସେହିସବୁ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ ଯାହାକୁ ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଶୋରେ ଦେଖାଇବାକୁ ଚାହୁଁଛ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରର ସ୍ୱିଚ୍ ଅନ୍ କର, ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ଯେକୌଣସି ଗୋଟିଏ ମାଧ୍ୟମ ଦ୍ୱାରା ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। କ'ଣ ତୁମେ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ର ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କରିଦେଲ କି? ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ପ୍ରଥମେ ଯାଅ ଏବଂ ପାଞ୍ଚଟି ସ୍ଲାଇଡ୍ ଇନ୍ସର୍ଟ କର, ଏବଂ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ତୁମକୁ ଅଲଗା ଅଲଗା କାମ କରିବାକୁ ହେବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷା ବିଷୟରେ ପାରାଗ୍ରାଫ୍ଟିକୁ ଟାଇପ୍ କର। ପରବର୍ତ୍ତୀ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ତୁମେ ତୁମର ନିଜ ଇଚ୍ଛା ଅନୁସାରେ କୌଣସି ଚିତ୍ରକୁ ଇନ୍ସର୍ଟ କର, ଏବଂ ସେଥିରେ କୌଣସି ଡିଜାଇନ୍ ଲଗାଅ, ଏବଂ ଧ୍ୟାନ ଦେବ କି ପ୍ରତ୍ୟେକ ସ୍ଲାଇଡ୍ରେ ଚିତ୍ର ବିଷୟରେ କିଛି ଟାଇପ୍ କର, ଏବଂ ତାପରେ ସେଥିରେ କଷ୍ଟମ୍ ଆନିମେସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବା ଏବଂ ଏହା କିପରି କରାଯିବ ତାହା ବିଷୟରେ ଅଧିକ ଜାଣିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଇନ୍ସର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍କୁ ଆଣ, ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଇନ୍ସର୍ଟ ହୋଇଯିବ, ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଏବେ ଏହି 2 ନମ୍ବର ସ୍ଲାଇଡ୍ଟିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏହି ସ୍ଲାଇଡ୍ଟି ଟାଇଟେଲ୍ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଅଟେ। ଏବେ ଲେଆଉଟ୍ ଅପସନ୍କୁ ଯାଇ ଏହାକୁ ବ୍ଲାଙ୍କ ସ୍ଲାଇଡ୍ କର। ସେହିପରି 2 ନମ୍ବର ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ, ତାପରେ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ଆଉ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଆସିଯିବ। ସେହିପରି 3 ନମ୍ବର ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ସେହିପରି ଆଉ ଥରେ ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହିପରି
पांचटी स्लाइड इनसर्ट हो फॉर्मेटिंग करने प्रथमे दुई नंबर स्लाइड को सिलेक्ट कर तापर ड्राइंग टूल बार को जाई एठारे गोटे शेप को सिलेक्ट कर तापर तुम्हारा स्लाइड रे एबोली बाबर गोटे चित्र तैयारी कर जो भाई वीडियो रे एठारे देखा जाई गोटे फ्लावर चित्र तैयारी कर एबे लेआउट ऑप्शन को जाई टाइटल स्लाइड ऑप्शन को सिलेक्ट कर एवं एठारे टेक्स्ट पर्सन टी को सिलेक्ट कर याकु डिलीट कर एवं टाइटल ले एठारे किसी टेक्स्ट टाइप कर जो भाई ये वीडियो रे ए फ्लावर टाइप करा जाइछी एठारे तुम्हें किसी टाइप करि परबो टेक्स्ट टाइटल हिसाब रे एबे एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई प्रथमे चित्रटी को सिलेक्ट कर तापरे एठा लाइन एंड फिलिंग टूल बार को जाई एठारे कलर ऑप्शन को सिलेक्ट कर ड्रॉप डाउन आइकन को एवं गोटे कलर को बाछ तुम्हें देख पार सही कलर टी तुम चित्र मध्य फिल हो जापरी तीन नंबर स्लाइड टी सिलेक्ट कर तापर या टाइटल स्लाइड कर एवं टेक्स्ट पर्सन टी डिलीट कर दियो एबे एठारे टाइटल जगह रे एठा किसी टाइटल टाइप कर जो भाई ये टाइप कर ए स्माइली फेस या परे ड्राइंग टूल बार को जाई एठारु स्माइली फेस टी को सिलेक्ट कर एवं या को एठार तैयारी कर तुम्हारा स्लाइड रे जो भाई वीडियो रे तुम्हें देखि पारु छ एबे एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई कलर ऑप्शन को जाई एठार गुटे कलर सिलेक्ट कर तुम इच्छा मुताबिक ए भाई गोटे कलर को सिलेक्ट कर तुम्हें देखि पारिबो यह तुम चित्र मध्य फिल हो एबे चतुर्थ स्लाइड टी सिलेक्ट कर एवं तापर इनसर्ट मेनू को जाए गोटे थर क्लिक कर तापर पिक्चर ऑप्शन को जाओ तापर इठारे फ्रॉम फाइल को सिलेक्ट कर इठारे गोटे चित्र को इनसर्ट करने तुम पाखर जो बॉक्स आसीबो इठारे गोटे चित्र को सिलेक्ट कर तापर ओपन उपरे गोटे थर क्लिक कर सही चित्रटी तुम्हारा स्लाइड रे इनसर्ट हो पंचम स्लाइड टी सिलेक्ट कर तापर ड्राइंग टूल बार को जाओ एवं गोटे शेप को सिलेक्ट कर यठार जेको तुम इच्छा मुताबिक गोटे शेप को सिलेक्ट कर एवं ताकू तुम्हारा स्लाइड रे तैयारी कर ये भाव में गोटे क्यूब तैयारी कर एबे एथिरे फॉर्मेटिंग करिबा पई प्रथमे याकु टाइटल स्लाइड को करो एवं टेक्स्ट पर्सन टी को इठारे डिलीट कर दियो सिलेक्ट करी एवं टाइटल जगह रे इठारे किछ टेक्स्ट टाइप करो टाइटल हिसाब रे जो भले इठारे ए क्यूब टाइप करा दिछि एबे चित्र टी को सिलेक्ट करो तापर लाइन एंड फिलिंग टूल बार को जाई प्रथमे कलर ऑप्शन को बीट मैप को सिलेक्ट करो तापर इठारे सेथि पई गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो या द्वारा सही कलर टी तुम्हारे चित्र रे इनसर्ट हो अर्थात फिल हो स्लाइड गुड़ी करे स्लाइड डिजाइन लगाइवाई प्रथमे प्रथम स्लाइड टी सिलेक्ट कर तापर इथरे राइट क्लिक कर एवं स्लाइड डिजाइन ऑप्शन को सिलेक्ट कर तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो इठारे लोड उपरे गोटे थर क्लिक कर इठारे विभिन्न कैटेगरीज रही किछि टेम्पलेट्स रही एठारे गोटे को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर तुम्हें देखि पारिबो सही डिजाइन टी ये आसी जीवो प्रीव्यू विंडो रे तापर ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा प्रथम स्लाइड रो डिजाइन सही भली होई जाई छी एबे सही परी द्वितीय स्लाइड टी को सिलेक्ट कर एवं राइट क्लिक कर तापर स्लाइड डिजाइन ऑप्शन को सिलेक्ट कर वर्तमान एठारे एक्सचेंज बैकग्राउंड पेज ऊपर क्लिक कर तापर लोड ऊपर क्लिक कर एबे गोटे कैटेगरी को सिलेक्ट कर एवं तापर गोटे डिजाइन को सिलेक्ट कर स्लाइड डिजाइन पर यह टेम्पलेट्स गुड़िक मध्य ओके बटन को प्रेस कर एबे एठारे से डिजाइन टे आसीजिबो एबे ओके बटन को प्रेस कर तुम्हें देखि पारिबो सही डिजाइन टी अन्य समस्त स्लाइड रे आसी जाइछि
जो भले तुम वीडियो रे देखि पारुछ। वर्तमान प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो, तापर स्लाइड शो ऑप्शन को जाओ एवं कस्टम एनिमेशन को क्लिक करो। एठारे कस्टम एनिमेशन पई तुम देखि पारिबो कोनोसी ऑप्शन हाइलाइट हेउ नै, कारण तुम एठारे किछि सिलेक्ट करि नहो। सेति पई प्रथम एठारे द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करो। एबे एठारे एड ऊपर गोटे थरो क्लिक करो एवं एठारे विभिन्न ऑप्शन रहिछि, स्टाइल रहिछि, तुम्हें गोटे गोटे चेक करि परिबो। तापर ओके बटन को प्रेस करो। एबे सेइ भली प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो, टेक्स्ट पर्सन टी को सिलेक्ट करो, तापर एड ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। एबे एठारे जे कोनसी गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को गोटे थरो प्रेस करो। सेइ भली तृतीय स्लाइड टी को सिलेक्ट करो, यार चित्र को सिलेक्ट करो, तापर एड ऊपर क्लिक करो। एबे एठारे एनिमेशन पई जे कोनसी गोटे को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को प्रेस करो। सेइ भली एठारे चतुर्थ स्लाइड टी को सिलेक्ट करो, तापर एड ऊपर क्लिक करो, एठारु जे कोनसी गोटे को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को प्रेस करो। सेइ परी एठारे पंचम अर्थात शेष स्लाइड टी को सिलेक्ट करो, एठारे चित्र को सिलेक्ट करो, तापर कस्टम एनिमेशन रो एड ऊपर क्लिक करो एवं एठारु गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो, तापर ओके ऊपर क्लिक करो। एबे तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो प्रत्येक स्लाइड पई कस्टम एनिमेशन एड होई जाइछि। वर्तमान प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं स्लाइड शो पई F5 बटन को प्रेस करो। एबे स्लाइड शो देखिबा पई तुम्हें जेतेबेले ड्रॉप डाउन एरो की को प्रेस करिबो, तुम्हें देखि परिबो तुम्हें जो एनिमेशन लगाइथिलो तुम्हारो टेक्स्ट रे स्लाइड 1 पई एठार ता सेही भली तुम्हारो टेक्स्ट गुड़ी को आसुछि, जो भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। सेही भली एरो की को प्रेस करी परवर्ती स्लाइड को आसो एवं एठारे चित्र पई जो एनिमेशन लगाइथिलो ताकु तुम्हें एरो की को प्रेस करी एठार देखि पारिबो अन्य स्लाइड गुड़ी को पई। एबे एस्केप बटन को गोटे थर दबाओ। एहिपरि भावरे तुम्हें कस्टम एनिमेशन रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें इंटरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करि जे कोनसी अलगा फाइल को किपरि ओपन करिबो देखाओ। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं एहा किपरि करा जिवो ताहा विषय रे अधिक जानिबा। वर्तमान इंटरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे एठार तुम्हें प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो, या परे यार टाइटल पर्सन थिबा टेक्स्ट को सिलेक्ट करो, तापरे स्लाइड शो को जाई गोटे थर क्लिक करो। इंटरेक्शन ऑप्शन को क्लिक करो, तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करो एवं एठारे गो टू डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करो। एठारे गोटे ऑप्शन आसीबो ब्राउज, या ऊपर क्लिक करो, तुम आगर आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे तुम्हें जो फाइल टी को एठारे एड करिया पई चाहुछो सेही फाइल टी को एठारे सिलेक्ट करि परिबो। एठारे गोटे फाइल को सिलेक्ट करो, तापर ओपन ऊपर गोटे थर क्लिक करो, या द्वारा सेही फाइल टी एठारे एड होई जिवो। एबे तुम्हें प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो, तापर ओके बटन को गोटे थर क्लिक करो। वर्तमान सेही फाइल टी को देखिबा पई प्रथमे स्लाइड शो को चलाओ, एथिपई F5 बटन को दबाओ। या द्वारा स्लाइड शो आरंभ हबो। वर्तमान एही स्लाइड शो रे जेतेबेले तुम्हारा कर्सर को टाइटल ऊपर को नेबो गोटे छोटो हाथ चिन्ह आसीबो एवं एहा ऊपर जे तुम्हें क्लिक करूछ तेबे तुम्हें जो फाइल टी को एड करथिलो ताहा एठारे ओपन होई जिवो, जो भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एवं एही फाइल टी को तुम्हें चेक करि परिबो। एटा स्क्रॉल बार को व्यवहार करी तुम्हें फाइल गुडी को चेक करि परिबो। एबे एहा को क्लोज करि दियो
एवं गोटे थर एस्केप बटन को दबा। एहिपरि भावे तुम्हें इंटरेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। तापरे तुम्हें कस्टम एनिमेशन रो व्यवहार करी प्रत्येक स्लाइड रे अलग अलग काम कर एवं कुह यह द्वारा कौन हैला। जदि किसी असुविधा होची तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान कस्टम एनिमेशन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं एठारे टेक्स्ट पर्सन ले टाइप करथिबा टेक्स्ट गुडी को सिलेक्ट करो। ए पैराग्राफ को सिलेक्ट करो। तापरे स्लाइड सो ऑप्शन को जाई गोटे थरो क्लिक करो। एबे इठारे कस्टम एनिमेशन ऊपर क्लिक करो। एबे इठारे एनिमेशन टूल ओपन हेबो। इठारे एड ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। तुम्हें देखि परिबो इठारे विभिन्न प्रकार स्टाइल रही छि कस्टम एनिमेशन पई तुम्हें ताकू सिलेक्ट करी तार प्रीव्यू देखि परिबो। एभि भावे तुम्हें चेक कर पार क्यों प्रकार स्टाइल तुम्हें चाहू चो एनिमेशन पाई एवं यू गोटे को सिलेक्ट करो तुम इच्छा मुताबिक। तापरे ओके बटन को गोटे थर प्रेस करो। यापर द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं यार चित्र को सिलेक्ट करो। तापर कस्टम एनिमेशन एड ऑप्शन उपर क्लिक करो। इटा तुम्हें देखि परिबो ऑप्शन रही मोशन पास या को क्लिक करो एवं एहा मध्य थिबा स्टाइल गुड़ी को तुम्हें गोटे गोटे करी चेक करी परिबो एवं जेकोणसी गोटे को सिलेक्ट करो। तापर ओके बटन को प्रेस करो। एबे से भली तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट करो तार चित्र को सिलेक्ट करो। तापर एड उपर क्लिक करो। एबे इठारे अन्य ऑप्शन जाकि मिस्क इफेक्ट रही या मध्य जेकोणसी गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो किंबा मोशन पाथ रु सिलेक्ट करि परिबो। विभिन्न ऑप्शन रही इठारु तुम्हें जेकोणसी स्टाइल को तुम इच्छा मुताबिक सिलेक्ट करि परिबो तुम्हारा स्लाइड पई। एबे जेकोणसी तुम्हारा इच्छा मुताबिक गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो। तापरे ओके बटन उपर क्लिक करो। सेपरि चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट करो। तापरे चित्रटी को सिलेक्ट करो। तापरे एड उपर क्लिक करो। एबे इठारे एम्फासिस ऑप्शन टी को सिलेक्ट करो एवं यह मध्य थिबा स्टाइल गुड़ी को तुम्हें चेक कर पारिबो तार प्रीव्यू देखि पारिबो। एबे जेकोणसी गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो। तापरे ओके बटन को प्रेस कर पारिबो किंबा एठारो अन्य ऑप्शन रही जो भली कि एठारे एग्जिट रही या पर क्लिक करो एवं एठारो गोटे स्टाइल को सिलेक्ट करो। तापरे ओके बटन को प्रेस करो। से भली पंचम स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं यार चित्र को सिलेक्ट करो। तापरे एड उपर क्लिक करो। एबे ठारे अन्य ऑप्शन एम्फासिस यार तुम्हें स्टाइल बाछी परिबो। तापरे ओके बटन को प्रेस करो। एबे तुम्हारा स्लाइड रो चित्र गुड़ी करे एवं टेक्स्ट गुड़ी करे एनिमेशन एड होई जाइछि या को चेक करिबा पई गोटे थर स्लाइड सो पई F5 बटन को प्रेस करो एवं एरोकी को व्यवहार करी तुम्हें तुम्हारा स्लाइड गुड़ को चेक करी परिबो जो थे कस्टम एनिमेशन अप्लाई करी छो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एभली भाव तुम्हें तुम्हारा स्लाइड गुड़ को चेक करी परिबो। एभली भाव तुम्हें देखी परिबो जो एनिमेशन लगाई थिलो। एबे गोटे थर एस्केप बटन को दबाओ। एहिपरि भावे तुम्हें कस्टम एनिमेशन ऑप्शन को व्यवहार करी परिबो एवं वर्तमान स्लाइड शो करी देखाइबा पई तुम्हें रिवर्स टाइमिंग ऑप्शन रो व्यवहार कर। ध्यान देव कि स्लाइड गुड़िक पई रिवर्स टाइमिंग भावे 5, 4, 3, 2 एवं 1 को व्यवहार कर। एही वीडियो को देख एवं एहा को किपरि करा जाय सिख। वर्तमान रिहर्स टाइमिंग ऑप्शन रा व्यवहार करी दिया जायथिबा टाइम अनुजाई तुम्हारा स्लाइड गुड़ी को स्लाइड शो आकार देखाइबा पई तुम्हें प्रथमे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो। या परे स्लाइड शो ऑप्शन उजे क्लिक करो। तापरे रिहर्स टाइमिंग ऑप्शन उपरे क्लिक करो। एबे
एठा तुम्हें देखी पारिबो तुम्हें देथिबा टाइम अनुजाई एठारे तुम्हारा स्लाइड गुडी को आसीबो एबे एठारे नेक्स्ट उपरे राइट क्लिक करो एवं एठारे नेक्स्ट उपरे गोटे थरो क्लिक करो या द्वारा नेक्स्ट स्लाइड आसीबो से परी आउथरे राइट क्लिक करो तापरे नेक्स्ट उपरे क्लिक करो से परी परवर्ती स्लाइड आसीबो एवं एथिरे करथिबा एनिमेशन एठारे आसीबो सेपरी आउथरे राइट क्लिक करो तापरे नेक्स्ट उपरे क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो एठारे परवर्ती स्लाइड आसीबो एवं जो एनिमेशन देथिलो ता एठारे देखा जिवो सेपरी आउथरे राइट क्लिक करो एवं नेक्स्ट उपरे क्लिक करो इधरे परवर्ती स्लाइड आसीबो एवं तार जो एनिमेशन करितलो ता इधर आसीबो से परी आउथरे राइट क्लिक करो एवं नेक्स्ट उपरे क्लिक करो इधरे परवर्ती स्लाइड आसीबो एवं तार जो एनिमेशन करितलो ता इधर आसीबो एबे जेतु ए शेष स्लाइड होई जाई छी तबे राइट क्लिक करले तुमे देखि परिबो इधरे प्रीवियस ऑप्शन आसुची एबे इठारे एंड नाउ उपरे क्लिक करो या द्वारा पूर्व अवस्था को तुम्हें आसी जीवो से परी आउथरे स्लाइड शो उपरे क्लिक करो एबे स्लाइड शो करो एति पई स्लाइड शो उपरे गोटे थरो क्लिक करो तुम्हें देखि परिबो इठारे शेष स्लाइड टी प्ले होउची कारण तुम्हें शेष स्लाइड को सिलेक्ट करी छो एबे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो तापरे F5 बटन को प्रेस करो स्लाइड शो पई एबे तुम्हें देखि परिबो एठारे तुम्हारा एनिमेशन गुड़िक प्ले होउची जों भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो एपरि भाबरे एनिमेशन गुड़िक आसीबो तुम्हारा स्लाइड रे से परी परवर्ती स्लाइड को जाओ एवं तुम्हें देखि परिबो एठारे एनिमेशन आसुची से परी तुम्हें स्लाइड गुड़ी को चेक करि परिबो ए परी भाबरे सब स्लाइड गुड़ी को तुम्हें चेक करि परिबो से परी परवर्ती स्लाइड को जाओ एवं तुम्हें देखि परिबो एठारे एनिमेशन आसुची एबे गोटे थरो एस्केप बटन को दबाओ एही परि भाबरे तुम्हें रिवर्स टाइमिंग ऑप्शन व्यवहार करि परिबो तापरे तुम्हें स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग ऑप्शन रो व्यवहार करी समस्त स्लाइड गुड़ी करो बैकग्राउंड कलर को लाल करी देखाओ जदि तुमको किछ असुविधा होची तेबे एही वीडियो को देखो एवं एहा को किपरि करा जाय सिखो वर्तमान स्लाइड रो बैकग्राउंड कलर को चेंज करी लाल कलर करिबा पई प्रथमे तुम्हें सही स्लाइड को सिलेक्ट करो जेउथरे तुम्हें बैकग्राउंड कलर को चेंज करिया पई चाहू छ तेनु एठर प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट करो जोंबळी वीडियो रे देखा जाय छी या परे तुम्हारा कर्सर को फॉर्मेट मेनू को नै गटे थरो क्लिक करो तापरे स्लाइड एंड फॉर्मेटिंग ऑप्शन को क्लिक करो एठारे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे बैकग्राउंड को सिलेक्ट करो तापरे राइट क्लिक करो तापरे मॉडिफाई ऑप्शन को क्लिक करो एठारे आ गोटे बॉक्स ओपन हेबो एठारे फिल ले तुम्हें देखि परिबो एठारे कलर रे बिट मैप कलर ग्रेडिएंट रही छि एठारे कलर को सिलेक्ट करो तापरे एठारे स्क्रॉल बार को व्यवहार करी जे कोनसी गोटे कलर को सिलेक्ट करि परिबो एबे लाल कलर को सिलेक्ट करो तापरे ओके बटन को प्रेस करो वे तुम्हें देखि परिबो बैकग्राउंड कलर चेंज होई जाय छी जाके लाल कलर होई जाय छी एबे एठारे स्टाइल एंड फॉर्मेटिंग टूल बार टी को काटि दियो एबे तुम्हें देखि परिबो
तुम स्लाइड रो बैकग्राउंड कलर चेंज हो जाइछि एही परि तुम्हें बैकग्राउंड कलर को चेंज करी परिबो। वर्तमान तुम्हें दिया जाइथिबा समय रे प्रत्येक स्लाइड पई स्लाइड ट्रांजेक्शन ऑप्शन को केमिति व्यवहार करिबो देखाओ। तुम्हारा स्लाइड गुड़ी करे टाइम को केमिति लगाइबो एही वीडियो देखि सिखो। वर्तमान स्लाइड ट्रांजेक्शन ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को स्लाइड सो ऑप्शन को नहीं गोटे थर क्लिक करो। तापरे स्लाइड ट्रांजेक्शन ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो। तुम आगरे गोटे स्लाइड ट्रांजेक्शन टूल बार ओपन हेबो। लेआउट ऑप्शन जगह रे इधर तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार स्टाइल रहिछि तुम्हें ताकू सिलेक्ट करि परिबो एवं इधर साउंड ऑप्शन रहिछि तुम इधर साउंड दे परिबो जेतेबेले एनिमेशन हेबो किंबा स्लाइड चेंज हेबो तापई साउंड दे परिबो। इधर तुम्हें एडवांस स्लाइड जगह रे माउस द्वारा क्लिक करि परिबो किंबा ऑटोमेटिकली केते समय परे या स्लाइड शो हेबो ता इधर सिलेक्ट करि परिबो किंबा एनिमेशन हेबो तापर इठारे अप्लाई टू ऑल स्लाइड किंबा स्लाइड शो करि परिबो। इठारे अप्लाई टू ऑल स्लाइड ऊपर क्लिक करो। तापर स्लाइड शो करिबा पई F5 बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो तुम्हें देइथिबा साउंड इठारे आसीबो एवं तुम्हें जो टाइमिंग देइछो से टाइमिंग अनुजाई तुम्हारा एनिमेशन हेबो जो भले तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। ए परि भाबरे तुम्हें एनिमेशन गुडी को चेक करि परिबो। एवं तुम्हें जो साउंड देइछो ता मध्य इठारे आसीबो। एपरि भाबरे तुम्हें चेक करि परिबो तुम्हारा इंप्रेस फाइल रो स्लाइड गुड़ी को। एपरि भाबरे तुम्हें चेक करि परिबो। एबे गोटे थर एस्केप बटन को दबाओ। एही परि भाबरे तुम्हें स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें दिया जाइथिबा समय रे प्रत्येक स्लाइड पई स्लाइड ट्रांजिशन ऑप्शन को केमिति व्यवहार करिबो देखाओ। तुम्हारा स्लाइड गुड़ी करे टाइम को केमिति लगाइबो एही वीडियो देखि सिखो। वर्तमान स्लाइड गुड़ी करे एनिमेशन ऐड करिबा पई टाइटल लिखा जाइथिबा टेक्स्ट को सिलेक्ट करो। तापरे एनिमेशन इफेक्ट रे ऐड ऊपर गोटे थर क्लिक करो। एठारे एनिमेशन गुड़ी को आसी जिवो एठार जेकोनसी गोटे एनिमेशन को सिलेक्ट करो तुम इच्छा मुताबिक। तापरे ओके बटन ऊपर गोटे थर क्लिक करो। सेई परी द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं एरो टाइटल लिखा जाइथिबा टेक्स्ट को सिलेक्ट करो। तापरे इठारे ऐड ऊपर क्लिक करो एवं गोटे एनिमेशन को सिलेक्ट करो। तापरे ओके ऊपर क्लिक करो। से परी इठ तुम्हें देखि परिबो शेप रे दुईटी एनिमेशन अछि एथि पई गोटे को डिलीट करि परिबो। तापरे तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं टाइटल रो टेक्स्ट को सिलेक्ट करो। तापरे ऐड ऊपर क्लिक करो एठारे गोटे एनिमेशन को सिलेक्ट करो तुम इच्छा मुताबिक। तापरे ओके ऊपर क्लिक करो। से परी एठारो शेप गोटे डिलीट कर दियो गोटे एनिमेशन। एबे चतुर्थ स्लाइड को सिलेक्ट करो ये तुम्हें देखि परिबो एठारे दुईटी एनिमेशन अछि एतबे गोटे को तुम्हें डिलीट करि परिबो। किंबा एड ऑप्शन को जाई तुम्हें इठारे गोटे एनिमेशन को सिलेक्ट करो
तापर परवर्ती स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं यार टाइटल थिबा टेक्स्ट को सिलेक्ट कर तापर एड ऑप्शन को क्लिक कर एवं एठारे गोटे एनिमेशन को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर एवं सेव बॉक्स को सिलेक्ट कर एवं एड ऑप्शन को क्लिक कर तापर गोटे एनिमेशन को सिलेक्ट कर एवं ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर। वर्तमान तुम्हें प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट कर या परे तुम्हें देखिपारिबो इतिरे एनिमेशन टाइटल पर्सन ले जो एनिमेशन देछ टाइटल तुम्हें देखिपारिबो द्वितीय ऑप्शन रे आसुची तेणु या को ऊपर को नेवा पई तुम्हें इठारे अप एरो बटन को प्रेस कर एवं स्टार्ट ऑप्शन रे तुम्हें विथ प्रीवियस किंबा आफ्टर प्रीवियस ऑप्शन रहिछि इठारे तुम्हें सिलेक्ट कर चेक कर पार कि छोट बक्स क्लिक कर तुम आगे गोटे बक्स ओपन होठार तुम्हें टाइमिंग उपरे क्लिक कर एवं डिले ऑप्शन रे अप एरो की को प्रेस कर तुम्हें इठार गोटे टाइम फिक्स कर स्टार्ट ऑप्शन रे आफ्टर प्रीवियस को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर। से भली इठार टेक्स्ट जो एनिमेशन दे से टाइम सेट करने बॉक्स रे क्लिक कर तापर टाइमिंग ऑप्शन को क्लिक कर इठार स्टार्ट ऑप्शन रे आफ्टर प्रीवियस को सिलेक्ट कर एवं डिले रे तुम्हें इधर अप एरो की को प्रेस करी गोटे टाइम सेट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर। सेपरि द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं टाइटल थिबा टेक्स्ट को सिलेक्ट कर या परे तुम्हें इठारे सेप वन को सिलेक्ट कर एवं ये छोटा बॉक्स को सिलेक्ट कर एवं इठारे टाइमिंग यार एनिमेशन को ऊपर को नापारे डाउन एरो की को गोटे थर प्रेस कर या द्वारा सेप रा एनिमेशन तल को आसीज तापर ये छोटा बॉक्स ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम आगे इठारे गोटे बॉक्स ओपन होठार गोटे डिले रे गोटे टाइम सेट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर तापर सेप एनिमेशन को सिलेक्ट कर एवं ये बॉक्स रे क्लिक कर एवं टाइमिंग को क्लिक कर स्टार्ट ऑप्शन रे ड्रॉप डाउन आइकन रु आफ्टर प्रीवियस को सिलेक्ट कर एवं इठारे डिले पई गोटे टाइम सेट कर तापर ओके बटन को क्लिक कर। से पई तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट कर एबे इठारे टाइटल रो एनिमेशन को ऊपर को नेवा पई या को क्लिक कर एवं अप एरो की को प्रेस कर तापर छोट बॉक्स को क्लिक कर एबे इठारे टाइमिंग को क्लिक कर तापर आफ्टर प्रीवियस को क्लिक कर स्टार्ट पई एवं डिले पई गोटे टाइम सेट कर तापर ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर एबे सेप एनिमेशन को सिलेक्ट कर एवं ए बॉक्स को क्लिक कर एबे इठारे टाइमिंग को क्लिक कर एवं स्टार्ट रे आफ्टर प्रीवियस को क्लिक कर एवं डिले रे गोटे टाइम सेट कर तापर ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर। से परि परवर्ती स्लाइड को सिलेक्ट कर चतुर्थ स्लाइड को एवं एठारे गोटे एनिमेशन को सिलेक्ट कर एवं तुम्हें रिमूव करी परिबो जेतु एठारे तीनोटे एनिमेशन अच्छी दुईटे एनिमेशन को रिमूव कर जो भली वीडियो रे देखा जाइछि एवं एनिमेशन को सिलेक्ट कर तापर एठारे बॉक्स को क्लिक कर एवं एठारे टाइमिंग को क्लिक कर तुम्हें एठारे प्रथमे डिले पई एठारे टाइम सेट कर एवं एठारे स्पीड तुम्हें मध्य सिलेक्ट करि परिबो एवं एठारे स्टार्ट रे आफ्टर प्रीवियस को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को गोटे थर क्लिक कर। सेपरि एठारे पंचम स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं यार टाइटल ऑप्शन को सिलेक्ट कर एठारे तुम्हें देखि परिबो अप एरो की को प्रेस करी या को ऊपर को नियो एवं सेप
एट तीनोटी अच्छी तेणु या डिलीट कर दियो दुईटी को एथपे रिमूव ऑप्शन तुम्हें व्यवहार कर जो भाई वीडियो रे देखा जाए टेक्स्ट एनिमेशन को क्लिक कर तापर ये छोट बॉक्स ऊपर क्लिक कर एवं ये टाइमिंग ऑप्शन को क्लिक कर स्टार्ट ऑप्शन ने इठारे तुम्हें आफ्टर प्रीवियस को सिलेक्ट कर एवं डिले इठारे तुम्हें टाइम सेट कर तापर ओके बटन को प्रेस कर सेपरी सेप रो एनिमेशन को क्लिक कर एवं छोट बॉक्स ऊपर क्लिक कर एवं इठारे टाइमिंग को क्लिक कर इठारे डिले पाई टाइम सेट कर एवं स्टार्ट ऑप्शन में आफ्टर प्रीवियस को क्लिक कर तापर ओके बटन को प्रेस कर एवं तुम्हें सब स्लाइड पाई एनिमेशन रे किसी टाइम सेट करिछ एवं यह स्लाइड शो रे चेक करिबा पाई प्रथमे प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जापर स्लाइड शो ऑप्शन को जाई स्लाइड शो ऊपर गोटे थर क्लिक कर तुम आगे स्लाइड शो ओपन हेबो एवं तुम्हें जो एनिमेशन गुड़िक लगाइछ एवं जो समय देइछ से समय अनुजाई तुम्हारो एनिमेशन गुड़िक तुम्हारो स्लाइड रे आसीबो जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एवं तुम्हें गोटे पर गोटे स्लाइड को चेक करी तहार एनिमेशन गुड़िक इठारे देखि पारिबो एबळी भाबरे द्वितीय स्लाइड रे तुम्हें देखि पारिबो इठारे प्रथमे टाइटल रो टेक्स्ट आसुची तापरे इठारे फुलोटी आसुची से परि परवर्ती स्लाइड आसुची जो भाई तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछ एपरि भाबरे तुम्हें स्लाइड गुड़ी करो एनिमेशन गुड़ी को चेक करी परिबो तुम्हें देइथिबा टाइम अनुजाई एपरि भाबरे तुम्हें देखि परिबो वर्तमान गोटे थर एस्केप बटन को प्रेस करो एपरि भाबरे तुम्हें टाइम सेट करी परिबो तुम्हारा एनिमेशन रे आजर क्लास एठारे शेष हला वर्तमान तुम्हारा फाइल को बंद कर एवं तापरे तुम्हारा कंप्यूटर को सठिक भावरे बंद कर आज तुम्हें जहाँ सब पूर्वरु सीखी से ही ऑप्शन गुड़ी करो व्यवहार करी अभ्यास करिलो जेमिति कि इंटरैक्शन मीडिया प्लेयर कस्टम एनिमेशन रिहर्स टाइमिंग ऑप्शन एवं कस्टमाइज ऑप्शन विषय रे सिखिलो कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।